हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापाजी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों, आज आपके लिए Realme C65 5G फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं। तो सिंपली दोस्तों, आज के टॉपिक में बात करने वाले हैं हम अपने फ़ोन में डायलर पैड साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करें। जैसे कि दोस्तों, हमारे डायलर पैड में हम जिससे कॉलिंग करते हैं देन उसमें हमें डायलर पैड रहता है, उसमें हमें उस टैप करने के बाद हमें साउंड आता है। तो साउंड को हम ऑफ कैसे करेंगे तो आज की वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को बने रहिएगा एंड चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेटिंग ओपन करेंगे। देन दोस्तों, यहाँ जाना है हमें साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे। देन उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद हमें मोर साउंड वाला एक ऑप्शन शो होता है, इसे टैप कर देना है। और देन टैप करने के बाद हमारे फ़ोन में पहला ऑप्शन शो होगा डायलर पे टैप। तो सिंपली इस बटन को हमें ऑफ कर देना है जो इनेबल है। देन इनेबल होने के बाद आप अपने डायलर पेड में देख सकते हैं कि जैसे हमारे डायलर पेड में पहले साउंड आ रहा था, देन आप देख पा रहे हैं कि हमारे डायलर पेड का साउंड बंद हो चुका है। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में कॉलिंग डायलर पेड साउंड ऑफ कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता।